Class 10th students, today I will teach you Chapter 12, Indian Constitution. Needs and concept of Constitution, the Constitutional Assembly, the Drafting Committee, Preamble of the Indian Constitution, Special Features of Indian Constitution. These are headlines. The Basic Political Framework of a Country. As specified in the constitution of that country. जो ढांचा है, political framework जो है किसी country का, वो constitution में ही specified होता है. The constitution specifies the functions, powers, responsibility and structure of all the constituent units of the government, that is legislature, judiciary and the executive. Also regulate the relation between the organs of the government and citizens. Constitution specify करता है, clear करता है क्या क्या उसी book में, constitution की book में functions, powers, responsibility, क्या काम है, फिर कितने powers हैं, किस post में क्या है, जिम्मेदारी, structure और कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स, जो कि एक रिपब्लिक कंट्री या डेमोक्रेटिक कंट्री के थ्री पिलर्स हैं, लेजिस्लेचर, जुडिशियरी एंड एग्जीक्यूटिव. ये तीनों कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं, उसके रिलेशन एक्सप्लेन करता है. वो कैसे गवर्नमेंट में काम करेंगे और सिटीजन के लिए कैसे काम करेंगे, ये कॉन्स्टिट्यूशन ही तय करता है. नीड्स, the needs and concept of constitution. Constitution is needed for properly running the government and clearly defining the roles and functions of the legislature, judiciary and administration. So all for ensuring a balance and coordination amongst them. कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि एक गवर्नमेंट चलाने के लिए क्लियरली डिफाइनिंग कुछ फंक्शंस होने चाहिए लेजिस्लेचर्स के, जुडिशियरी के और एडमिनिस्ट्रेशन के, और इनमें, इन तीनों में एक तालमेल होना चाहिए. ये कौन करता है? कॉन्स्टिट्यूशन करता है. अदरवाइज सब अपने अपने हिसाब से काम करेंगे और एक प्रॉपरली गवर्नमेंट नहीं चलेगी. Conflicts होगा. In the absence of constitution, there is a strong possibility of conflicts between different organs. दोनों, ये जो तीनों organs हैं, इनके बीच में conflicts होगा, विरोधाभास होगा, विचारों का मतभेद होगा, ऐसा होगा. Government and at a time even a situation of anarchy may be arise. Anarchy means आपके जो किसी गवर्नमेंट का प्रॉपरली हैंडल ना करने से जो जनता में एक लड़ाई, झगड़े, देश में अशांति टाइप का फैलता है, उसे एनार्की कहते हैं. फंडामेंटल राइट्स एंड ड्यूटीज ऑफ सिटीजन्स आर आल्सो स्पेसिफाइड इन द कॉन्स्टिट्यूशन. सिटीजन के लिए राइट्स और ड्यूटीज भी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे होते हैं. कॉन्स्टिट्यूशन में भी said to document which contains law, rules and regulations for proper governance of a country. Constitution एक प्रकार का document है जिसमें नियम, कानून और जिम्मेदारियां, regulation, rules and regulations देश को चलाने के लिए लिखे हो. Formation of Constituent Assembly. Indian Constitution has been drafted by a Constituent Assembly, which was formed by mutual consent of a leaders associated with the freedom movement and the British administration. The basis of the
This was Cabinet Mission Plan of 1946. ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ही कॉन्स्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया है, वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमारे देश के लीडर्स और ब्रिटिश गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन ने मिलकर बनाया है, इसलिए उसको कैबिनेट मिशन प्लान ऑफ 1946 से ही स्टार्ट हुआ। कैबिनेट मिशन 1946 क्या था? दिस वाज द अ डेलीगेशन कंप्राइजिंग 3 मेंबर्स ऑफ ब्रिटिश कैबिनेट ऑन द बेसिस ऑफ कैबिनेट मिशन सजेशन मेंबर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वेयर इलेक्टेड इन जुलाई 1946। इंडियन पॉलिटिकल लीडर्स हैड एक्सेप्टेड द प्रपोजल ऑफ द कैबिनेट मिशन। कैबिनेट मिशन बेसिकली 3 ब्रिटिश मेंबर्स थे और उन्होंने तय किया कि वह हमारे नेताओं में से एक ग्रुप ऑफ पीपल चुनेंगे और ये हमने भी माना, एक्सेप्ट किया इस बात। द कंट्री वॉज एडमिनिस्ट्रेटेड ऑन द बेसिस of the Government of India Act 1935. During the period from formation of the Constitution to its enactment, 1935 जो Act था उसके हिसाब से हमारे देश में government चलती थी, जिसमें Constitution बनना उनका एक point था। The members of Constituent Assembly were elected by them members of the provincial assemblies. 292 members were from provincial assemblies, 93 from native princely states. During British rule, certain princely states were under the rule of Raja and Maharajas and not under the direct administration of the British rule. These were many small princely states and big states like Kashmir, Hyderabad, Gwalior, Patiala, Mysore, Baroda and Travancore, and 4 from the chief commissionaries. Thus, there were 398 members. The number of members in the Constituent Assembly was decided on the basis of the population. Generally, one member over a population of 10 lakh. 398 मेंबर का एक पैनल बना जिसमें 2 प्रोविंशियल असेंबलीज स्टेट्स के, मतलब उस टाइम स्टेट्स को प्रोविंशियल असेंबली कहते थे, 292 मेंबर्स थे और 93 थे प्रिंसली स्टेट्स के जो राजा महाराजा चलाते थे, वहां से 93 लोगों को लिया गया और 4 लोगों को लिया गया कमिश्नरीज से जो बड़े पोस्ट में गवर्नमेंट पोस्ट में जॉब करते। ये सब मिलकर उन्होंने 10 लाख लोगों पर एक मेंबर को चुना और द नंबर ऑफ मेंबर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आफ्टर द पार्टीशन वाज 299 एज मेंबर्स ऑफ द मुस्लिम लीग डिडंट पार्टिसिपेट इन द मीटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। पार्टीशन के बाद इंडो पाक जब अलग हो गया तब 299 मेंबर्स बचे 398 में से, क्योंकि मुस्लिम लीग के मेंबर्स ने पार्टिसिपेशन करना बंद कर दिया। द डिमांड फॉर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज रिलेटेड विद द नेशनल मूवमेंट। द फॉर्मेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज द रिजल्ट ऑफ द स्वराज बिल प्रिपेयर अंडर द डायरेक्शन ऑफ लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक इन 1895 से ही यह कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिमांड हमारे नेता करते रहे थे। और बाद में वह आजादी से पहले ही बना। द प्रोमिनेंट लीडर एसोसिएटेड विद द फ्रीडम मूवमेंट लाइक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, मौलाना अबुल कलाम आजाद, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, सरदार बलदेव सिंह एक्सेट्रा प्लेड एन इम्पोर्टेंट रोल इन द फॉर्मेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। दे गेव वैल्यूएबल गाइडेंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली। फ्रैंक एंथनी रिप्रेजेंटेड द एंग्लो इंडियन कम्युनिटी। हर कम्युनिटी से एक एक मेंबर लिया गया था जिससे हर कम्युनिटी को प्रॉपरली न्याय हो। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हर एक कम्युनिटी के लिए
अलग अलग रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। तो एंग्लो कम्युनिटी से फ्रैंक एंथनी, एचपी मोदी वाज रिप्रेजेंटेड फ्रॉम पारसी कम्युनिटी, अलादी कृष्णस्वामी अय्यर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एंड के एम मुंशी वेर कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स, ये तीनों एक्सपर्ट्स थे। सरोजिनी नायडू एंड विजय लक्ष्मी पंडित वेर वुमेन रिप्रेजेंटेटिव, बी एन राव वाज कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर। फर्स्ट मीटिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज हेल्ड ऑन 9 December 1946। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा वॉज इलेक्टेड एज चेयरमैन टू प्रिसाइड दिस मीटिंग। द सेकेंड मीटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज हेल्ड ऑन 11 December 1946, इन विच डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वॉज इलेक्टेड एज परमानेंट चेयरमैन। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो परमानेंट चेयरमैन थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इम्पॉर्टेंट मेंबर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली फ्रॉम देन एग्जिस्टिंग प्रोविंस विथ दैट इज सेंट्रल प्रोविंस एंड बेरूर, देर आर सेंट्रल इंडियन रीजन भोपाल ग्वालियर इंदौर एंड रीवा वेयर पंडित रविशंकर शुक्ल, सेठ गोविंददास, हरि विष्णु कामत, घनश्याम सिंह गुच, गोपी कृष्ण विजय वर्गीय, राधा वल्लभ विजय वर्गीय एंड ठाकुर लाल सिंह, ये हमारे मध्य प्रदेश के मेंबर्स थे। ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। Different subcommittees were formed to facilitate drafting of the constitution. 10 subcommittees relating to matters of procedure and 8 subcommittees related to matters of facts. Drafting committee means constituent assembly जो थी उन्होंने सबका ध्यान रखते हुए एक सबका ध्यान रखते हुए रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए, और ड्राफ्टिंग कमेटी का काम क्या था कि वो प्रॉपरली जांच करके रूल्स एंड रेगुलेशन को उस बुक में शामिल करे। टू गिव फाइनल शेप टू द रिपोर्ट्स एंड सजेशंस ऑफ अबव सब कमिटीज आर ड्राफ्टिंग कमेटी अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। वाज फॉर्म्ड, अदर मेंबर्स ऑफ दिस कमेटी वर एन गोपालस्वामी अयंगर, अलादी कृष्णस्वामी अय्यर, सैयद मोहम्मद सदुल्दा, के एम मुंशी, बी एल मित्तर एंड डी पी खेतान। सब्सिक्वेंटली बी एल मित्तर एंड डी पी खेतान वेयर रिप्लेस्ड बाय एन माधवन राव एंड टी टी कृष्णमाचार्य। द ड्राफ्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन was submitted to the President of the Constituent Assembly on 21st February 1948. Thereafter, detailed discussions were held in the Constituent Assembly.